على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أغرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم عزیز بزرگ اور دوستو معزز سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العزت کا بحد فضل کرم احسان شکر کہ جس رب ذوالجلال نے اس پرفتن دور کے اندر اس گئے گزرے دور کے اندر ہمیں یہ توفیق عطا فرمائی کہ ہم سب اس کی اس پاگھر کے اندر حاضر ہوئے اللہ سے دعا فرمائے اللہ ہماری اس حاضری کو بہت قبول فرمائے ہمارے لیے دنیا کے اندر ہدایت کا اور آخرت کے اندر نجات کا بخشش کا مغفرت کا ذریعہ بنا اور دوستو جیسا کہ آپ سب اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ گزشتہ ایک دو جمعوں سے آپ حضرات کے سامنے سیدنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بیان ہوتا جا رہا ہے آج بھی انشاءاللہ سیدہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے ہی میں عرض کیا جائے گا آپ سے امید ہے آپ سے درخواست ہے آپ بڑی سنجیدگی کے ساتھ بڑے ذوق و شوق کے ساتھ بڑی آرام سے بیٹھ کر اس کو غور سے سنیں گے انشاءاللہ پھر اس پر عمل کرنے کی تو کوشش بھی کریں گے اور انشاءاللہ ان باتوں کو اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں تک پہنچانے کی بھی کوشش کریں گے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے تورات کے ذریعے سے پیغام توحید دنیا کے اندر پہنچایا تورات کس پر نازل ہوئی تھی جی حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر انجیل نازل ہوئی تھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر زبور نازل ہوئی تھی حضرت داؤد علیہ السلام پر قرآن نازل ہوا تھا حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر تو سیدنا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے تورات کے ذریعے سے پیغام توحید دنیا کے اندر پہنچایا اور سیدنا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کی سلطنت کے ٹکڑے کیے فرعون کی سلطنت کے ٹکڑے کرنے والا یہ اتنا عظیم پیغمبر کہ ایک دن اس سے کسی نے پوچھا حضرت آپ سے بڑا بھی کوئی عالم ہے دنیا کے اوپر تو انہوں نے فرمایا کہ میں نہیں جانتا مجھے نہیں پتا اللہ رب العزت کو یہ بات اچھی نہ لگی فرمایا موسیٰ آپ سے بھی ایک بڑا عالم روئے زمین کے اوپر اس وقت موجود ہے موسیٰ علیہ السلام حیران ہے یا اللہ میں آپ کا جلیل القدر پیغمبر میں آپ کا نبی کلیم اللہ جس کو لقب مجھے ملا ہے میں وہ اور میں وہ جس نے فرعون کی سلطنت کے ٹکڑے کیے تو مجھ سے بھی کوئی بہتر ہے دنیا کے اندر فرمایا ہے یا اللہ کہاں موجود ہے کہاں پر ہے کہا کہ دنیا کے دو بڑے دریا جہاں ملتے ہیں ان کے کناروں پر اس کا گھر موجود ہے جس کو قرآن کی زبان میں مجمع البحرائن کہا جاتا ہے مجمع البحرائن یعنی دو دریاؤں کی ملنے کی جگہ اس پر اس بندے کا گھر موجود ہے
मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज करने लगे, या अल्लाह फिर तो मैं उसकी मुलाकात करूंगा, फिर तो मैं उसे मिलूंगा, उससे कुछ सीखूंगा कि वो कौन है। وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقْبًا। मूसा अलैहिस्सलाम कहने लगे, मैं उससे मिलने जाऊंगा, मैं मजमा अल बहराइनी पर पहुंचूंगा, मैं उसकी ज्यारत करूंगा, मैं उससे कुछ सीखूंगा, अगर चाहे मुझे सालों के साल कुर्बान करने पड़े, अगर मुझे सालों का सफर भी लगता है, लेकिन मैं सफर करूंगा, मगर उसकी ज्यारत को जरूर पहुंचूंगा, उससे कुछ सीखूंगा, मैं उसके पास जरूर जाऊंगा, उसकी ज्यारत जरूर करूंगा, उसकी सोहबत जरूर इख्तियार करूंगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ये अहद करके, ये इरादा करकर बस्ती से निकलते हैं कि मैं मजमा अल बहराइनी पर पहुंचूंगा, मैं उसकी ज्यारत करूंगा, जहां दो दरिया मिलते हैं, जिन जगहों को अल्लाह के बगैर किसी अल्लाह के बगैर कोई नहीं जानता, मैं उन जगह को तलाश में चलता जाऊंगा, वहां जब पहुंचूंगा जहां दो दरिया मिलते हैं, तो फिर मैं उस बंदे की ज्यारत करूंगा, उससे कुछ सीखूंगा, उससे कुछ हासिल करूंगा। अब मूसा अलैहिस्सलाम इरादा लेकर बस्ती से निकलते हैं और साथ में दुआ करते हैं, या अल्लाह मुझे कहाँ जाना है, मुझे किस जगह जाना है, उस इलाके का पता बता दे, उस बस्ती का नाम बता दे, वो बंदा कहाँ मिलेगा, कैसा है, कहाँ पर मौजूद है, ये निशानी भी मुझे बता दे। अब यहाँ से दो बातें मालूम होती है, पहली बात, आलिमुल गैब सिर्फ अल्लाह की जात है, उसके बगैर किसी की जात नहीं है। दूसरी बात, मुख्तार कुल सिर्फ अल्लाह की जात है, कोई नबी मुख्तार कुल नहीं होता। अगर नबी आलिमुल गाइब था, अगर मूसा अलैहिस्सलाम आलिमुल गाइब थे, तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम को दुआ करने की जरूरत क्यों पड़ी, अल्लाह से पूछने की क्यों जरूरत पड़ी कि वो बंदा कहाँ है, कहाँ पर मिलेगा, उस बस्ती का नाम क्या है, उस इलाके का पता क्या है, रिश्ता कहाँ से जाता है, इसकी पूछने की आलिमुल गाइब को जरूरत मत पड़ती है। तो पता चला मूसा अलैहिस्सलाम आलिमुल गाइब नहीं थे। मूसा अलैहिस्सलाम हजरत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम को लेकर चलते हैं और दुआ करते हैं, या अल्लाह कोई निशानी बता दे, निशानी बताएगी कि मछली साथ में रख लो, सनद के तौर पर रख लो, तुम्हारे सफर के अंदर मछली हो, जहां तुम्हारे सामान से वो मछली निकल कर दरिया के पानी के अंदर चली जाएगी, समझ लेना उस बंदे का घर वहीं पर मौजूद है। चलेंगे, सफर हो गया शुरू यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम के साथ, चलते चलते उस जगह पर पहुंचे जहां पर वो दरिया मिलते थे। فَلَمَّا بَلَغَ مَجْمَعَ بَيْنِهِمَا نَسِيَ حُوتَهُمَا فَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبًا। जब उस जगह पर ये दोनों हजरात पहुंचे जहां दो दरिया मिलते हैं, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने यूशा बिन नून से कहा, فَلَمَّا جَاوَزَاهُ لِفَتَاهُ آتِنَا غَدَاءَنَا। यूशा बिन नून, खाना लाओ, لَقَدْ لَقِينَا مِنْ سَفَرِنَا هَذَا نَصَبًا। इस सफर के अंदर हमें बड़ी थकावट हुई है, खाने की जरूरत है, भूख लगी है, खाना ना। अब दुनिया के अंदर आपको कोई तबका ऐसा भी मिलेगा जो ये कहता है नबी आलिमुल गाइब है, नबी मुख्तार कुल है, मुझे बताओ खाने की उसी को जरूरत पड़ती है जो मुख्तार कुल ना हो, खाने की उसी को जरूरत पड़ती है जो हाजत रवा ना हो, खाने की उसी को जरूरत पड़ती है जो मुश्किल किशा ना हो, हाँ खाने की उसी को जरूरत पड़ती है जो मुख्तार कुल ना हो। यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम को खाने की जरूरत पड़ी, भूख लगी, पता ये चला ना ही मूसा अलैहिस्सलाम आलिमुल गाइब है, ना ही मूसा अलैहिस्सलाम मुश्किल किशा है, ना ही मूसा अलैहिस्सलाम हाजत रवा। फिर यहाँ जब यहाँ पहुंचे तो खाना तलब किया, तो यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, قال أريت إذ أبينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت। कि आपको पता नहीं जब हम उस पहाड़ के पास ठहरे थे, मजमा अल बहराइनी के पास पहुंचे थे, तो मछली तो वहीं से हम वहीं पर भूल गए थे। قال أريت إذ أبينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت।
فانسانيه الا الشيطان تذكرا कि मछली हम वहीं पर भूल चुके थे, वहीं पर मछली सामान से निकलकर पानी के अंदर चली गई, उसने अपना रास्ता इख्तियार कर लिया पानी के अंदर। शैतान ने मुझे बुला दिया कि मैं उसका जिक्र आपके सामने करूं। बड़े अजीब तरीके से मछली सामान से निकली और पानी के अंदर दरिया के अंदर चली गई। मूसा अलैहि सलाम फरमाने लगे قال ذلك ما كنا نبغ इसी मौके की तो हमें तलाश थी। فقط على اثارهما قصصا बुजुर्गो ये मैं कोई न्यूज़पेपर आपके सामने नहीं पढ़ रहा, मैं कुरान के 15वें पारे की सूरह कहफ की आयतें आपके सामने पढ़ रहा। ये दुनिया की न्यूज़ में आपको नहीं सुना रहा मैं मेरे रसूल से, ये कुरान मजीद के 15वें पारे की सूरह कहफ की आयतें आपके सामने पढ़ रहा हूं। فوجد موسی علیہ الصلوۃ والسلام से जब موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا قال ذلك ما كنا نبغ فارتد على آثارهما قصصا اسی موقع کی ہمیں تلاش تھی لہذا دونوں حضرات اپنے پاؤں کے نشان پاتے ہوئے واپس آئے۔ آگے دیکھا فوجد عبدا من عبادنا آتیناه ایک بندے کو عبادت کے اندر مصروف پایا، وہ بندے تھے حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام، وہ صرف بندے ہی نہیں تھے بلکہ اللہ کے نبی بھی تھے۔ موسیٰ علیہ السلام جب ان کے پاس دونوں پہنچے، یوشع بن نون بھی، تو بڑے ادب کے ساتھ دو زانو ہو کر بیٹھے، قرآن یہ ساری باتیں نقل کر رہا ریکارڈ کر رہا ہے۔ اور پھر موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا قال له موسیٰ هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا، موسیٰ علیہ السلام حضرت خضر علیہ السلام سے عرض کرنے لگے اے خضر مجھے آپ اپنے ساتھ رکھ لو، میں نے آپ کے ساتھ رہنا ہے، آپ کی صحبت اختیار کرنی ہے، مجھے اللہ سے یہاں معلوم ہوا ہے کہ آپ بڑے عالم ہیں، آپ علم کے اندر بھی بڑے ہیں، رتبے کے اعتبار سے بھی بڑے ہیں، تو مجھے آپ کے ساتھ رہنا ہے، مجھے آپ سے وہ باتیں سیکھنی ہے جو مجھے معلوم نہیں ہے۔ تو خضر علیہ السلام جواب کیا دیتے ہیں، یہ بھی قرآن کریم نقل کر رہا ہے۔ خضر علیہ السلام فرماتے ہیں قال علم اقول لك انك لن تستطيع معي صبرا، موسیٰ علیہ السلام آپ میرے ساتھ سفر کے اندر نہیں چل سکتے کیونکہ آپ صبر نہیں کر سکے، آپ ہر چیز کے اندر مجھ سے سوال کریں گے، آپ بار بار مجھے ٹوکیں گے، بار بار مجھ سے پوچھیں گے، لہٰذا آپ سفر نہیں کر سکتے۔ آگے پھر فرمایا حضرت خضر علیہ السلام نے وکیف تصبر علی ما لم تحط به خبرا، مجھے بتاؤ جب انسان کو کسی چیز کے بارے میں پتہ ہوتا ہے تو وہ صبر کرتا ہے، نہ پتہ ہو صبر کیا جاتا ہے نہیں۔ تو حضرت خضر علیہ السلام فرماتے ہیں وکیف تصبر علی ما لم تحط به خبرا، آپ اس چیز کے اندر صبر کریں گے کیسے جب اس کے بارے میں آپ کو پتہ ہی نہیں، آپ کو اس چیز کا علم ہی نہیں، تو لہٰذا آپ صبر کیسے کریں گے۔ موسیٰ علیہ السلام جواب دیتے ہیں قال ستجدون ان شاء الله صابرا ولا عاصي لك امرا، موسیٰ علیہ السلام عرض کرتے ہیں خضر علیہ السلام آپ مجھے اپنے ساتھ رکھ لیں، آپ اپنی صحبت مجھے اختیار کرنے دیں، انشاءاللہ اللہ نے چاہا آپ موسیٰ کو صبر کرنے والا پائیں گے، اور موسیٰ آپ سے کوئی سوال نہیں پوچھے گا، آپ سے کوئی باتیں نہیں کرے گا، آپ کو ٹوکے گا نہیں، آپ مجھے اپنے ساتھ رکھ لیں۔ آپ مجھے ساتھ رکھ لیں، میں آپ سے سوال نہیں کروں گا، بس مجھے آپ ساتھ رکھ لیں، مجھے اپنے ساتھ رکھ لیں، مجھے اپنی صحبت اختیار کر لیں۔ بزرگو کوئی طبقہ کہتا ہے، کوئی کہتا ہے نبی عالم الغیب ہے، نبیوں کی ذات عالم الغیب ہوتی ہے، نبیوں کا غیب کا علم پتہ ہوتا ہے، معلوم ہوتا ہے۔ اگر نبیوں کی ذات کو غیب کا علم معلوم ہے تو قرآن پاک کی اس آیت کا مطلب کیا وَكَيْفَ تَسْبِرُ عَلَى مَا لَمْ تُحِطْ بِهِ خُبْرًا، پھر اس آیت کا کیا مطلب؟ پتہ یہ چلا وَكَيْفَ تَصْبِرُ عَلَى مَا لَمْ تُحِطْ بِهِ خُبْرًا، کہنے والا بھی نبی ہے حضرت خضر علیہ السلام، اور جسے کہا گیا وہ بھی نبی ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام۔
कहने वाला भी नबी और जिसको कहा जा रहा वो भी नबी, कहने वाला भी नबी और सुनने वाला भी नबी। पता ये चला ना मूसा अलैहिस्सलाम आलिमुल गाइब है ना हजरत खिजर अलैहिस्सलाम आलिमुल गाइब है। आलिमुल गाइब सिर्फ एक जात है, वो जात है अल्लाहु रब्बुल इज्जत की। और बुजुर्गो गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है। हाँ बस औकात अल्लाह जब जाता है तो अपने किसी बंदे को पोशीदा बातें बता देता है, जैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत खिजर अलैहिस्सलाम को पोशीदा बातों का इल्म दिया, अल्लाह ने देखकर आजमाया और मूसा अलैहिस्सलाम को ना देखकर आजमाया। देखकर भी आजमाया जाता है और ना देखकर भी आजमाया जाता है। जैसे एक बंदे को झोपड़ी के अंदर रखकर आजमाया गया, एक बंदे को कोठड़ी के अंदर रखकर आजमाया गया, एक बंदे को भूखा रखकर आजमाया गया, एक बंदे को पेट भर के खाना देकर आजमाया गया, एक बंदे को अमीरी के अंदर रखकर आजमाया गया, एक बंदे को फकीरी के अंदर रखकर आजमाया गया। इसी तरीके से एक बंदे को हजरत खिजर अलैहिस्सलाम को उन बातों का इल्म देकर आजमाया जिन बातों का इल्म हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को नहीं दिया। और यहाँ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन के मुकाबले में खड़ा करके भी आजमाया और खिजर को पोशीदा बातों का इल्म देकर भी आजमाया। आजमाश मूसा अलैहिस्सलाम की भी बहुत आला थी और हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की भी बहुत आला थी। हर एक बात पर कुरान ने उम्मत का अकीदा दुरुस्त किया है। हर एक बात के अंदर मगर समझे को समझने वालों की कमी है, समझे। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की قال ستجدون ان شاء الله صابرا ولا اعصي لك امرا। موسی علیہ الصلوۃ والسلام عرض کرتے ہیں خضر علیہ السلام سے مجھے آپ اپنے ساتھ رکھ لیں، بے شک آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے، میں کسی بات کے بارے میں آپ سے سوال نہیں کروں گا۔ یہ فرماتے ہیں قال سالتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني ملتني عذرا۔ حضرت خضر علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں कि ठीक है तुम मेरे साथ रहना चाहते हो तो ये एक बात याद रखना कि जब तक किसी चीज के बारे में खुद में अपनी तरफ से बताऊं ना जिक्र ना करूं तो तुम्हें इजाजत नहीं है सवाल करने की। कहा ठीक है मैं सवाल नहीं करूंगा, आपकी तबा करूंगा, मुझे सीखना है, मेरे आपके साथ रहना है। कहा मैं सवाल नहीं करूंगा, मैं पूछूंगा नहीं, मुझे आपके साथ रहना है। कहा ठीक है, अहद हो गए दोनों। कुरान कहता है दोनों चल पड़े हत्ता इला रकिब फी सफीना की खरकहा। आगे चले, दरिया आया, दरिया के अंदर एक कश्ती थी, दोनों कश्ती के अंदर सवार हुए। जब कश्ती के अंदर सवार हुए तो कश्ती के अंदर और लोग भी थे, कश्ती चलाने वाला मल्लाह भी था। सफर किया कश्ती के अंदर, आधा सफर तय हुआ, सेंटर दरमियान के अंदर कश्ती पहुंची तो हजरती हिजर अलैहिस्सलाम के बारे में कुरान कहता है कि हिजर अलैहिस्सलाम ने कश्ती को तोड़ना शुरू किया, उसके अंदर सुराख करना शुरू किया। मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं قال اغرقتها لتغرق اهلها। मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि हजरत हिजर अलैहिस्सलाम कश्ती के अंदर सुराख कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है जब कश्ती के अंदर सुराख होगा तो पानी ऊपर आएगा, जब पानी ऊपर आएगा कश्ती भरेगी तो कश्ती वाले डूबेंगे। तो मूसा अलैहिस्सलाम देखते हैं ये मंजर और कहते हैं قال اغرقتها لتغرق اهلها। ये खिजर अलैहिस्सलाम आपको क्या हुआ, आप कश्ती के अंदर सुराख कर रहे हैं, जब इसके ऊपर पानी आएगा कश्ती को ले डूबेगा, हम भी डूबेंगे, सवार भी डूबेंगे, कश्ती चलाने वाला मल्लाह भी डूबेगा, तो आप ये क्या कर रहे हैं। قال اغرقتها لتغرق اهلها لقد جئت شيئا نكرا। मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं आपकी ये बात मुझे समझ से बाहर आता रहे, मैं नहीं समझा कि आप ये क्या कर रहे हैं। हिजर अलैहिस्सलाम जवाब देते हैं قال الم اقول لك انك لن تستطيع معي صبرا। ए मूसा, मैंने आपसे नहीं कहा था शुरुआत ही में आप मेरे साथ चलोगे तो सफर के अंदर बर्दाश्त नहीं कर सकोगे, सब्र नहीं कर सकोगे। मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज करते हैं ये खिजर अलैहिस्सलाम से कि खिजर अलैहिस्सलाम मुझसे गलती हुई, मुझे बोलना ना था लेकिन मैंने बोला, मुझसे गलती हुई, लिहाजा मेरा उज़्र कबूल करे, मुझे साथ रख ले, आइंदा ऐसी शिकायत नहीं होगा। खिजर अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है। दोबारा सफर तय हुआ, चलते चलते एक बस्ती के अंदर पहुंचे, वहां एक लड़का मिला। खिजर अलैहिस्सलाम ने लड़के से नाम पूछा, उसने नाम बताया,
उसके बाप का नाम पूछा, उसने बाप का नाम भी बताया। फिर पूछा आप एक ही या आपका कोई और भाई भी है? उसने कहा मैं अकेला हूँ, मेरा कोई भाई नहीं, मैं अकलौता बेटा हूँ अपने माँ बाप। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस लड़के को कत्ल कर दिया। मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा फिर वहां ना गया। फिर मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज करते हैं, बोल पड़े, कहा कि कुरान करीम के अंदर ये सारा मौजूद है, सूरे पंद्रहवा पारा निकालो और सूरे काफ निकालो तो उस आयतों के अंदर आपको ये सारा वाकया तफसील के साथ मिलेगा। मूसा अलैहिस्सलाम फिर बोल पड़े कि आपने एक जान को बेगुनाह कत्ल कर दिया, अतः कि इसका कोई कसूर नहीं था, इसने कोई खून नहीं बहाया था, आपने इसको कत्ल कर दिया। फिर हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मैंने आपसे कहा था आप मेरे साथ रहोगे तो सब्र नहीं कर सकोगे, लिहाजा आप मुझसे अलग हो जाओ, आपको मेरे साथ रहने की इजाजत नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम फिर माजरत कर दी, ये नहीं कहा कि मैंने ठीक किया, कहा गलती हो गई, माजरत खा हूं, मुझे माजरत दी जाए, मुझे माफ किया जाए, मुझे साथ में रखा जाए, आइंदा से ऐसी शिकायत नहीं आएगी। फिर साथ रख लिया। चलते चलते एक बस्ती के अंदर पहुंचे, वहां लोग जमा हो गए, उनसे कहा हम मुसाफिर हैं। तो फिर हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने बस्ती वालों से खाना तलब किया, हमें खाना दो, रोटी दो। तो बस्ती वालों ने खाना देने से, रोटी देने से इनकार कर दी, कहा हम नहीं देंगे, यहां से निकल जाओ। इस बदसलूकी की वजह से, उन बस्ती वालों की बात इखलाकी की वजह से नबी फिर भी आगे बढ़े, चंद कदम आगे बढ़े तो उस बस्ती के किनारे पर पहुंचे, देखा एक दीवार गिरी पड़ी है। आपने ये वाकयात सुने होंगे, लेकिन किसी आम बंदे से सुने होंगे, तरते तरते सुने होंगे, कुरान की जुबान से नहीं सुने होंगे, किसी कुरान पढ़ने वाले की जुबान से नहीं सुने होंगे। फिर जब इंसान किसी आम बंदे से कोई वाकया सुन लेता है ना, तो फिर वो अपनी मर्जी से भी उसके अंदर कोई राय फिट कर देता है। इसलिए हम अक्सर कहा करते हैं हर एक बंदे को ना सुना करो, हर एक बंदे को ना सुना करो। तो देखा एक दीवार गिरी पड़ी थी, ईंटें भी गिरी हुई है। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया आप यहीं ठहरो। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने ईंटें उठाई, गारा बनाया, क्या मौजूद था, ईंटें उठाई और दीवार बनानी शुरू कर दी, दीवार बनानी शुरू कर दी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ये मंजर देख रहे, मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज करते हैं ये खिज़र अलैहिस्सलाम, इन लोगों ने हमें खाना नहीं दिया तो उसके बावजूद आप इनकी दीवार बनाते हैं, ये क्या अजीब मंजर है, मुझे ये समझ नहीं आया, इन्होंने खाना नहीं दिया, बदसलूकी की हमारे सामने, इसके बावजूद आप इनका काम कर रहे हैं, इनके लिए दीवार बना रहे हैं, इसके अंदर हिकमत क्या है। फिर खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा قال انا ما اقول لك انك لن تستطيع معي صبرا, मैंने आपसे शुरुआत के अंदर कहा था आप मेरे साथ चलोगे तो सबर नहीं कर सकोगे, हर बात के अंदर बोल पड़ोगे, लिहाजा قال هذا فراق بيني وبينك, अब की बार आप अलग हो जाओ, हमारे अंदर जुदाई, आपका रास्ता अलग, हमारा रास्ता अलग, अब आपको हमारे साथ चलने की इजाजत नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम अर्ज करते हैं ठीक है, मैं रास्ता अलग जाने के लिए तैयार हूँ, रास्ता अलग इख्तियार करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन इन तीन बातों के अंदर मुझे हिकमत बता दे, इनके अंदर हिकमत क्या थी, कश्ती क्यों तोड़ी गई, बच्चा क्यों कत्ल किया गया, दीवार क्यों बनाएगी उनकी बात सलूकी की वजह से, इसके बावजूद भी इन बातों के अंदर हिकमत क्या थी वो मुझे बयान कर दे, मैं अलग हो जाने के लिए तैयार। तो फिर इन्होंने इनकी हिकमत बयान की, कुरान कहता है इन्होंने क्या क्या कहा वो सब नकल किया है कुरान मजीद के, कहा कि मैंने कश्ती इसलिए तोड़ी कि वो कश्ती यतीम और मिस्कीन बच्चों की थी और उन्होंने नई बनाकर दरिया के अंदर उस दिन डाली थी, उस दरिया के किनारे पर एक जालिम बादशाह था, जब वो नई कश्ती को देखता था उसके ऊपर कब्जा कर लेता था, मैंने उसके अंदर इसलिए ऐब पैदा कर लिया कि ताकि वो यतीम बच्चों की मिस्कीन बच्चों की कश्ती को अपने अंडर के अंदर ना करे, उसके ऊपर कब्जा ना करे, मैंने उसके अंदर ऐब पैदा कर दी इसलिए मैंने उसको तोड़ा, इसकी पहली हिकमत यह बयान की, कहा ठीक है आप दूसरी हिकमत बताएं, आपने उस लड़के को कत्ल क्यों किया, वामल गुलाम फकाल अबूहुमा सालिहा, कहा कि वो जो बच्चा था वो बड़ा ही कमबख्त था, उसके माँ बाप जो थे बड़े ही नेक थे,
तो जब ये बच्चा बड़ा हो जाएगा, बड़ा होगा, मुझे अंदेशा था बड़ा होगा तो ये बच्चा अपने माँ बाप की इज्जत के ऊपर दाग लगाएगा, इसलिए मैंने उसको कत्ल कर दिया। कहा ठीक है, आप तीसरी हिकमत भी बता दे। तो मैंने उसमें उसको इसलिए कत्ल किया था कि अल्लाह ने वही के जरिए से मुझे बताया था कि मैं इन माँ बाप को एक दूसरा बेटा दूंगा जो नेक होगा, सालिहा होगा, इसलिए मैंने उस कमबख्त बच्चे को कत्ल कर दिया। कहा आप तीसरी हिकमत बताएं, दीवार क्यों बनाई? कहा कि वो जो दीवार गिरी थी उस दीवार के नीचे दो यतीम बच्चों का खजाना दफन था, उनके बाप ने दफन किया था, फिर उसका बाप मर गया था, उनकी माँ भी मर चुकी थी, वो बच्चे थे छोटे, यतीम थे, नाबालिग थे। तो अल्लाह की यही मर्जी थी कि जब तक ये बच्चे बड़े ना हो जाए तब तक इनका माल जो है उस दीवार के नीचे रहे ताकि कोई और कब्जा न कर, इसलिए मैंने वहां दीवार बनाई कि अभी ये बच्चे छोटे हैं, जब ये बड़े हो जाएंगे, जब ये जवान हो जाएंगे, जब इनको समझ आ जाएगी तो उसके बाद ये अपना माल वहां से निकाल लेंगे। तीनों हिकमतें बयान की। फिर कहा मूसा अलैहिस्सलाम से कि ये तीनों काम जो मैंने किए ये अल्लाह की मर्जी के मुताबिक किए, खिलाफ नहीं किए, इनके अंदर अल्लाह की मर्जी थी, लेकिन ये वो काम थे जिनके अंदर आप सब्र ना कर सके, इसलिए यही फर्क हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के अंदर और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के, कि मूसा अलैहिस्सलाम इन तीनों बातों के अंदर, इन तीनों चीजों के अंदर सब्र ना कर सकते थे, बार बार इनसे सवाल पूछते थे, बार बार इनको टोकते थे, बार बार बातें पूछते थे। आज बुजुर्ग और दोस्तों कुरान मजीद के जो वाकयात हमारे सामने बयान किए जाते हैं या अर्ज किए जाते हैं या पढ़े जाते हैं या सुनाए जाते हैं, इनका मकसद हम इबरत हासिल कर दें, हम सबक हासिल करें। इन दो वाकयात के ये इन इस वाकयात से एक बात ये सामने आती है कि हजरत खिजर अलैहिस्सलाम आलिमुल गाइब नहीं थे, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम भी आलिमुल गाइब नहीं थे। अगर हजरत खिजर एक लम्हे के लिए चलो मान लिया कि हजरत खिजर अलैहिस्सलाम आलिमुल गाइब थे, उनको गैब का इल्म था, तो अगर खिजर अलैहिस्सलाम को गैब का इल्म था तो खिजर अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम को साथ क्यों लिया? फिर उनको पता होना चाहिए था ना कि ये बंदा रस्ते के अंदर बार बार सवाल करेगा, बार बार मुझे पूछेगा, बार बार टोकेगा, लिहाजा फिर अगर खिजर अलैहिस्सलाम को गैब का इल्म होता तो मूसा अलैहिस्सलाम को साथ ना लेके जाते। पता ये चला खिजर अलैहिस्सलाम आलिमुल गाइब नहीं है, और मूसा अलैहिस्सलाम को अगर आलिमुल गाइब होता तो फिर मूसा अलैहिस्सलाम को अपनी बस्ती से मजमाल बहराइनी तक पहुंचने की क्या जरूरत थी? फिर उनको वहीं पता चल जाता कि वहां पर हजरत खिजर अलैहिस्सलाम मौजूद है। कुरान करीम बार बार हर हर बात के अंदर, हर हर लफ्ज के अंदर, हर हर आयत के अंदर उम्मत का अकीदा दुरुस्त कर रहा है। बुजुर्गो मेन चीज जो है, बुनियाद जो है वो अकीदा है। अकीदा बिगड़ा हुआ है ना वल्ला, फिर अमाल किसी काम के नहीं है। जब बिल्डिंग बनाई जाती है तो मेन चीज प्लांट होती है, ये बिल्डिंग प्लांट, अगर वो प्लांट टीढ़ा टेढ़ा पड़ता है फिर बिल्डिंग भी टेढ़ी ही जाती है। इसलिए बुनियाद अकायद है, बुनियाद अकीदा है, अकीदे को दुरुस्त करो। हमने सहाबा का मकाम नबियों को दे दिया, नबियों का मकाम अल्लाह को दे दिया, ऐसा ना करे। अल्लाह का जो मकाम है वो अल्लाह को दे, नबियों का जो मकाम है वो नबियों को दे, और सहाबा का जो मकाम है वो सहाबा को दे, ताबीन का तब है ताबीन का जो मकाम है वो उनको दे। इसी तरीके से हजरत याकूब अलैहिस्सलाम क्या थे जी? अल्लाह के नबी थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम कौन थे जी? अल्लाह के नबी थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। तो अगर गैब का इल्म नबियों को होता है तो फिर जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के अंदर ये बेटा है, याकूब अलैहिस्सलाम बाप है, फिर जब बाप बेटे के अंदर 40 साल तक जुदाई पड़ी थी तो फिर अगर गैब का इल्म याकूब अलैहिस्सलाम को था तो फिर रोते क्यों थे? यूसुफ के बारे में रोते क्यों थे? फिर इनको मालूम होना चाहिए था कि यूसुफ फला जगह पर मौजूद है, फिर छोरों जाकर उसे ले आते, रोए क्यों 40 साल तक? और रोए भी इतने थे आपको पता है आंखों की बिनाई चली गई थी। इसलिए बुजुर्गों अकीदा दुरुस्त करो, अकीदा ठीक करो, अकीदा दुरुस्त होगा तो अमाल भी ठीक होंगे, अमाल भी अल्लाह के यहाँ कबूल किए जाएंगे। तो पता चला याकूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे मगर आलिमुल गाइब
नहीं थे। मूसा अलैहि सलाम भी अल्लाह के नबी थे, आलिमुल गाइब नहीं थे। हजरत खिजर अलैहि सलाम भी अल्लाह के नबी थे, आलिमुल गाइब नहीं थे। यूसुफ अलैहि सलाम भी नबी थे, आलिमुल गाइब नहीं है। और मोहम्मद अरबी भी नबी है अल्लाह के, आलिमुल गाइब नहीं। तमाम नबियों के अंदर सबसे बुलंद मकाम है जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, मगर अल्लाह के नबी भी आलिमुल गाइब नहीं। नबियों के बाद सबसे पहले नंबर पर हैं हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु, खलीफातुल मुस्लिमीन, खलीफातुल अव्वल, लेकिन वो भी आलिमुल गाइब। फिर दोम खलीफा है हजरत अमीरुल मोमिनीन उमर, वो भी आलिमुल गाइब नहीं है। सोम है अली, सोम है उस्मान गनी, वो भी आलिमुल गाइब नहीं है। और चारम है अली, वो भी आलिमुल गाइब नहीं है। इसलिए बुजुर्गो हम जाने, हम सोचे, हम समझे, हम अपना अकीदा, हम अपने अकायद दुरुस्त करें। सहाबी को सहाबी का मकाम दे, नबी को नबी का मकाम दे। अल्लाह का जो मकाम है वो अल्लाह को दे। हमने नबियों का साहस, ताबीन का ताबीन को दे दिया, तब ताबीन का सहाबा को दे दिया, सहाबा का नबियों को दे दिया, नबियों का मकाम अल्लाह को दे दिया। ये हम क्या कर रहे हैं? इसलिए अपने अकीदे को दुरुस्त करें। कुरान मजीद के वाकयात जो है ये, फिर इसी तरीके से हजरत उसका यूसुफ अलैहि सलाम का और ज़लीखा का वाकया है। ये कोई मजे लेने के लिए नहीं है, ये इबरत के लिए है। इसी तरीके से ये वाकयात आपके सामने आए, कुरान मजीद के वाकयात आए, कोई अखबारात के वाकयात नहीं आए। तो कुरान मजीद के वाकयात हमारे लिए, उम्मत के लिए, हर इंसान के लिए इबरत है, इनसे हम सबक हासिल करें। तो ये बात इंशाल्लाह हमें पता चल गई कि आलिमुल गाइब एक जात है, वो जात सिर्फ अल्लाह की है। उसके बाद ना जिब्रील, ना मकी मकाईल, ना इसराफील, ना इसराइल, ना कोई नबी, ना कोई फरिश्ता, ना कोई सहाबी, ना कोई उलमा, ना कोई बुजुर्ग, ना कोई वली आलिमुल गाइब है। आलिमुल गाइब एक जात है, वो जात है हजरत अल्लाह रब्बुल इज्जत। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमारे अकीदों की हिफाजत फरमाए, अल्लाह हमारे अमाल की हिफाजत फरमाए। जो कहा गया, जो सुना गया, अल्लाह पाक इसको कबूल फरमाए और इन बातों के ऊपर अमल की तौफीक दे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।